असुर के साथ डिस्कशन नहीं होता है, असुर को समझाया नहीं जा सकता है, असुर का सिर्फ डेथ ही इज़ द ओनली सोल्यूशन। इन्फ्लुएंस है, हो सकता है, मुझे पता नहीं इतना, मुझे जितना पता है कि इन्फ्लुएंस तो हो सकता है। और इन्फ्लुएंस का एक प्रमाण यही, मैं जो लास्ट अभी जो पॉइंट बता रहा था उसमें एक चीज़ मिस हो गया। उसमें असुर जब किसी व्यक्ति को इन्फ्लुएंस करता है तो उसका एम रहता है कि सबसे मैक्सिमम डैमेज कैसे किया जाए, अर्थात एक बंदे को मार के फ़ायदा नहीं है, ऐसा कुछ किया जाए कि बहुत सारे लोगों का डिस्ट्रक्शन हो, बहुत सारे नेगेटिव चीज़ हो, ये उनका एम होता है, मैक्सिमम डैमेज।